रात का 1 लाख रुपया मेरी जान। क्या क्या हुआ माही? लड़की कहती कुछ नहीं, सिलेंडर वाले को बता रही थी। फिर वो अंदर चला जाता और लड़की अपनी बहन से कहती आपको तो बाहर जाना था। फिर बहन कहती अरे मैं तो भूल ही गई थी और चली जाती। फिर लड़की सिलेंडर वाले से कहती क्या कह रहा था। फिर लड़का कहता मैं उसके पैसे भी दूंगा और पैसे दे देता। फिर अंदर चले जाते। फिर दोनों रोमांस करने लगते। तभी बहन आ जाती। फिर जो हुआ बेटा मुझे इग्नोर मत करना, मैं दुर्गा माता हूँ। आज तुम्हें 3 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। बस तुम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते कमेंट में जय माता जी लिख देना। बहन थप्पड़ मार देती और कहती ये मेरा जासूस है, आने दे तेरे भाई